क्या आप खांसी और गले के दर्द से परेशान हैं? तो आज ही ट्राई करें ये जादुई गोल्डन मिल्क। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 1 गिलास दूध, आधा चम्मच हल्दी और बस एक चुटकी काली मिर्च। अब दूध को गर्म करें, इसमें हल्दी और काली मिर्च मिलाएं और एक उबाल आने दें। याद रखें, काली मिर्च हल्दी के फायदों को शरीर में सोखने के लिए बहुत जरूरी है। तैयार है आपका सेहतमंद दूध। इसे रात को सोने से पहले गुनगुना पिए। खांसी गायब हो जाएगी और नींद भी अच्छी आएगी। ऐसे ही और भी असरदार घरेलू नुस्खों के लिए अब भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।